आज पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांची पहिली प्रचारसभा होतीये आता रामदास आठवले बोलतात काँग्रेस पक्षाला काढलं या देशामध्ये काँग्रेस पक्षाने फक्त अशाच पद्धतीच्या अफवा पसरवल्या आणि आज मी तुम्हाला सांगतो की मुंबईला इंदू मिलची जागा बारा एकर जागा ज्या जमिनीची किंमत तीन हजार सहाशे कोटी रुपयाची किंमत आहे त्या जमिनीची ती जमीन बाबासाहेबांच्या स्मारकाला देण्यात आली छब्बीस अलीपूर या ठिकाणी बाबासाहेबांनी संविधान लिहिलं होतं ती जागा अशीच त्या ठिकाणी जुनी पडली होती त्या ठिकाणी शंभर कोटीचं सुंदर असं स्मारक बनवलं जनपद रोडवर डॉक्टर आंबेडकर इंटरनॅशनल सेंटर बनवलं मध्ये बाबासाहेबांचं घर एक्केचाळीस कोटीला विकत घेतलं महाराष्ट्र सरकारने नागपूरच्या दीक्षाभूमीला जवळजवळ शंभर कोटी रुपये जाहीर केले त्यातले चाळीस कोटी रुपये देण्यात आले अशा अनेक प्रश्न दलितांचा जो विषय आहे अनेक विषयांना न्याय देण्याचं काम या सरकारने केलेलं आहे आणि म्हणून आज मी रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियाच्या वतीने वर्धा जिल्ह्यातल्या आणि विदर्भातल्या जनतेला आवाहन करण्यासाठी आलो रिपब्लिकन पक्ष हा भारतीय जनता पार्टी आणि शिवसेनेसोबत आहे आता या महाराष्ट्रामध्ये एकत्र आलेली आहे भाजप आरपीआय आणि शिवसेना आता या महाराष्ट्रामध्ये एकत्र आलेली आहे भाजप आरपीआय आणि शिवसेना आणि काँग्रेस काँग्रेसची बघा कशी होते दैना काँग्रेस पक्ष हा राहुल गांधींच्या नेतृत्वाखाली काम करतोय तुम्ही काम करा राहुल गांधी अगोदर तुम्ही विरोधी पक्ष नेते व्हा पंप्रधा स्वप्न तुम्हें पहू ना स्वप्न अजिबा की यह जनता साकार करना नहीं देश जनता जो नेता है दलित आदिवासी आते ओबीसी आती भटके विमुक्त आती हिंदू आती मुस्लिम आती सर्वे काम करना नरेंद्र मोदी हा नेता अपने महत है कि आज इधर भी नजर नहीं आ रही है कांग्रेस की खादी आज हमें किधर भी नजर नहीं आ रही है कांग्रेस की खादी क्योंकि प्रदेश के प्रधानमंत्री बन गए हैं नरेंद्र मोदी गांव की वरदा की बोल रही है गांव गांव की दादी वर्धा शहर की और वर्धा जिले की बोल रही है दादी दोबारा बनेगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए नहीं वो तो प्रधानमंत्री बनेगी ही लेकिन इस देश के गरीबों को न्याय देने के लिए दलितों को न्याय देने के लिए कांग्रेस पार्टी जानबूझकर दलितों को भड़काने का काम कर रही है बाबा साहब अंबेडकर जी का संविधान नहीं सरकार बदलेगी इसी तरह का बकवास कांग्रेस पार्टी के तरफ से किया जा रहा है लेकिन मैं आपको वादा करता हूं आपको वादा करता हूं मैं सरकार में सामाजिक न्याय डिपार्टमेंट का मंत्री हूं नरेंद्र मोदी जी ने बताया है कि बाबा साहब का संविधान ना होता तो ये मोदी कभी प्रधानमंत्री ना होता था और ये संविधान मेरा धर्मग्रंथ है ये धर्मग्रंथ के मुताबिक मैं काम करने वाला हूं मैं काम कर रहा हूं और इसीलिए बाबा साहब का संविधान बदलेगा ये अफवाह ये बकवास बहुत बड़ा गलत है और बाबा साहब के संविधान की सुरक्षा करने के लिए मैं बीजेपी के साथ हूं मैं शिवसेना के साथ हूं और इसीलिए मैं ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी बहुत ही जल्दी यहां आने वाले हैं देवेंद्र फडणवीस जी जो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं महाराष्ट्र में अभी देवेंद्र फडणवीस और उद्धव जी ठाकरे एक साथ आए हैं और कांग्रेस पार्टी को फिक्र हो गई एक भाई दोनों एक साथ कहीं से आए ये झगड़ा करते हैं। लेकिन वक्त पर चुनाव के टाइम पर एक साथ आते हैं और अपने देश के भलाई के लिए महाराष्ट्र के भलाई के लिए उद्धव जी ने बहुत ही अच्छा निर्णय लिया शिवसेना ने बहुत ही अच्छा निर्णय लिया और बीजेपी के साथ हाथ मिलाया और अपनी अपना दोस्ती का कार्यवाही चलाया तो ये दोनों एक साथ आए हैं और ये दोनों को रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का पूरा सपोर्ट है जो भी फोर्टी एट सीटें महाराष्ट्र की है उसमें विदर्भा की जो दस सीटें हैं विदर्भा में हमारा बौद्ध समाज दलित समाज बहुत बड़ी संख्या में है इस समाज को मैं अपील करना चाहता हूं कि कांग्रेस के प्रचार की तरफ ध्यान मत दीजिए कांग्रेस जान झगड़ा लगाने का काम कर रही है और इसलिए हमारे समाज ने आज बीजेपी और शिवसेना के साथ अगर बाबा साहब अम्बेडकर जी का सपना पूरा करना है तो हमें शिवसेना बीजेपी के साथ रहना पड़ेगा और रामदास तडस इनका कमल जो सिंबॉल है इस कमल को जिताने के लिए आप सब लोगों ने रामदास तडस को या दुबारा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाना है रामदास तडस जाना पुन्हा एकदा आपण निवडून द्यावं अशा पद्धतीचं आव्हान मी करतो आणि या ठिकाणी माझे दोन शब्द संपवतो जय भीम जय भारत जय महाराष्ट्र जय विदर्भ